क्या आपने भी मुझे देख के यॉन किया? एग्जाम से पहले हमें इतनी नींद क्यों आती है? कॉन्वर्सेशन चल रहा है और बीच में आप यॉन कर रहे हो, मतलब आप रूड हो। आइए जानते हैं। तो जब हम लैपटॉप को बहुत देर यूज़ करते हैं तो क्या होता है, लैपटॉप गर्म हो जाता है। सिमिलरली जब हम अपना ब्रेन को बहुत यूज़ कर लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल एग्जाम से एक रात पहले जब हमें फुल सिलेबस कंप्लीट करनी होती है तो हम ब्रेन का बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, तो ब्रेन टेम्परेचर राइजेस बाय अ स्मॉल अमाउंट। जब लैपटॉप गर्म हो जाता है हम उसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। वैसे ही जब ब्रेन गर्म हो जाता है तो ब्रेन सिग्नल्स अस टू यॉन। जब हम यॉन करते हैं वी इनहेल अ लॉट ऑफ कूल एयर एंड ड्यू टू ओपनिंग आवर माउथ वाइड द ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीजेस। एज अ रिजल्ट ब्रेन का टेम्परेचर भी वापस नॉर्मल हो जाता है। और जब हम किसी और को यॉन करते हुए देखते हैं ना, क्या होता है कि ब्रेन में देयर आर स्पेशल सेल्स कॉल्ड मिरर न्यूरॉन्स विच आइडेंटिफाई कि हाँ ये इंसान यॉन कर रहा है हमारे आसपास। सो इट सिग्नल्स अस ऑल्सो टू यॉन। इट्स बेसिकली अ coping mechanism of an involuntary action. If you learn something new, do subscribe to my channel.